3 रेगुलर इनका एक चीज है ना, एक चीज 2 रेगुलर बेटा चीज दो। वो छोटी रोटी है क्या आ रही है ना, हमने बड़ी कढ़ाई में रोटी है। चार रेगुलर, 6 रेगुलर एक साल बना लो मेरे कितने 4 और 2 6 डाली नहीं है, माइलेज भी कम देते
हाँ 3 रेगुलर, 2 रेगुलर 1 रेगुलर चीज इनका। किनका? सर बहुत है और कम एक रोटी कम है जाके लगा लो। 2 3 4 नहीं सही है पूरी है। इनका एक चीज है ना 1 चीज 2 रेगुलर। बेटा चीज दो। भैया अपना हाथ में रखा टोकन आपको ले रहा हूँ। बेटा पहले 2 सर को दो। जाएंगे रेगुलर और लगा दो। 4 हो गए, 4 के बाद 3 भाई के पार्सल करो। यही खाएंगे पार्सल? यही खाएंगे भाई। बेटा प्लेट में देना है इनको।